हेलो गाइस, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल अदीप वरा बट्स में आपका स्वागत है। तो हम रविवारी में आ चुके हैं चूज़े लेने। तो देख सकते हो आप, हम घर भी पहुंच चुके हैं। ये साफ़ सफाई हो रही है हमारे सेटअप की। और ये चूज़ा आप बास्केट में देख रहे हो, रेहान भाई और मैं, हम साफ़ सफाई कर रहे हैं सेटअप की। ये हमारी बजीज, ये एक पट्टे है, बड़े पिंजरे में है, वो भी तुम्हारे को दिखा देता हूँ। ये अभी पट्टे हैं, ये रेनबो के पट्टे हैं। ये देखो हमारे चूज़े कैसे घूम रहे हैं और बुलाने पर भी आते हैं गाइस चूज़े तो हमारे। तो गाइस ये देखो हमारे चूज़ा गैंग बन हो चुकी है। चलो गाइस।